एक समय की बात है। एक जंगल में दो बंदर रहते थे। वे दोनों मस्ती करने वाले और शरारती थे। एक दिन जब वे पेड़ पर चढ़ रहे थे, तो उन्होंने एक तोते को देखा जो उनके पेड़ के नीचे बैठा था। तोता बहुत सुंदर था और उसकी आवाज बहुत मधुर थी। दोनों बंदरों ने तोते से कहा, हमारे साथ खेलो और मस्ती करो। तोते ने कहा, ठीक है, लेकिन मुझे पहले अपने पेड़ पर बैठने दो। तोता पेड़ पर बैठ गया। वे तीनों दोस्त बन गए और जंगल में साथ में खेलते और मस्ती करते थे। इस तरह दोनों बंदर और तोता जंगल में सबसे अच्छे दोस्त बन गए।